निकालेंगे तो इसको देखिए कैसे निकालते हैं। तो इसको क्या लिखेंगे, तो डी का वैल्यू क्या होता है 2 लिखते हैं। आई क्या आ जाता है 1 गुना 4 प्लस 3 गुना 2 गुना 3। क्लियर है। अब यहाँ क्या कर देंगे 2 रखेंगे और 4 एकम 4 और प्लस से 3 नहीं 6, तो 6 4 कितना होता है 10 और 10 दूनी कितना होता है 20। क्लियर है। इस तरह से आप ये डुप्लेक्स विधि मेथड है, इसको निकालिए।